So this is Miyahat from Mantokha Waterfall again. यहाँ पे ड्रोन शॉट्स कवर किए हैं एंड सम व्यूज़. जीन्स मेरी गीली हो गई है तो ये कि काफ़ी क्लोज जाकर शॉट्स लिए थे एंड सम स्लोमोज एंड सम लॉन्ग एक्सपोजर पिक्चर्स. तो इट वाज रियली गुड और अच्छा लगा, मज़ा आया. सो थम्स अप फॉर स्कर्दू. अब ये है कि नेक्स्ट जो स्पॉट है लेट्स सी वी विल कवर शंग्रीला कह रहा हूँ, सरीना, यहाँ फिर हम कोल्ड वेदर जाएंगे. तो होप फॉर द बेस्ट एंड वी विल कवर द नेक्स्ट ड्रोन शॉट देयर. स्टे ट्यून्ड फॉर दैट.
जिंदगी का सफर सोनिक PKTV।